प्रभु वर्कशॉप में स्वागत है। तो आज हमारे पास देखो जेन 390 आई थी। जो इसका टोटल बॉडी क्लीन करना था। टोटल बॉडी क्लीन करने के लिए देखो कितना कुछ खोलना पड़ता है। लग दे साइड। हाय फ्रेंड, जैसे देख रहे हो देखो ये डुक 390 जेन 3 जो आई थी हमारे पास काम करने के लिए। तो फाइनली पूरा हमारा काम हो गया गाड़ी में। टोटल बॉडी क्लीन वगैरह था, पूरा सर्विस था, फाइनली पूरी गाड़ी हो गई। तो अभी ये गाड़ी हम पूरा पॉलिश मार के रखते हैं और ये अभी हम गाड़ी डिलीवरी के लिए देने जा रहे हैं। तो ये गाड़ी कंप्लीट हो गई। अभी हमारी ये गाड़ी भी तो सर्विस के लिए ये चालू है और एक गाड़ी और है वो भी चालू है काम फिलहाल। तो अभी फ़िलहाल तो ये गाड़ी रेडी हो गई हमारी।